रात के 12 बजे थे। घर पूरा शांत था। अचानक अलमारी से टेडी के हंसने की आवाज आई। राहुल घबरा गया। वो टेडी तो बिना बैटरी का था। जैसे ही उसने टेडी उठाया, उसकी आंखें धीरे धीरे लाल हो गईं। टेडी के मुंह से भारी आवाज आई, तूने मुझे अकेला छोड़ दिया। लाइट चली गई। अंधेरे में राहुल ने महसूस किया टेडी अब उसके पीछे खड़ा था।